दूसरे ब्यांत में है। दूसरे ब्यांत में ये भी है, साहिवाल ब्रीड में है जी। हाँ जी। और ये भी अभी ब्याने वाली है, ब्याने वाली है जी। स्वभाव इसका भी बहुत शानदार है ना जी। और भाई कितना समय पड़ा है जी अभी इसका ब्याने? ये भी 10 दिन ले जाएगी कुलवीर भाई। 10 दिन पड़े हुए हैं ब्याने के लिए। और ब्यांत दूसरा बता रहे थे दूसरा आप, है ना ब्यांत जी? कितने की दूध क्षमता वाली है? पहले ब्यात में 13 लीटर दूध दिया इसमें ब्याई है भाई। दूसरे ब्यात में कल सुबह ब्याई है जी। कल सुबह की ब्याई है और बच्चा पीछे है बछड़ा बछड़ा। है जी। हाँ जी। कल सुबह की ब्याई। स्वभाव तो भाई देख लिया, सब आप देख रहे हैं जी। कितना प्यारा है। हाँ जी। दूध कितना दे देगी? दूध कुलवीर भाई ये देगी 12 लीटर। 12 लीटर दोनों समय। हाँ अभी 4.5 लीटर दोनों टाइम निकाला है, खीस निकाला है। क्या डिटेल है भाई? कुलवीर भाई ये दूसरे ब्यात में ब्याएगी। दूसरे ब्यांत में ये अभी ब्याने वाली है। कितना का समय पेंडिंग है भाई? कुलवीर भाई अभी ले जाएगी हफ्ता पर जी। 1 हफ्ता ले जाएगी। केवल जी चला दीजिए थोड़ा थोड़ा जी। 1 हफ्ता पड़ा हुआ दूसरे ब्यांत ब्याने में। भाई पहले ब्यांत में कितना का दूध दिया जी? 16 लीटर दूध दिया ये इसने पहले बार में 16 है। हाँ जी। सत श्री अकाल दोस्तों, मैं आपका अपना कुलवीर सिंह स्वागत करता हूं जी आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों हर दिन की तरह आज फिर से एक नई वीडियो आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुए हैं जी। और आज की वीडियो के लिए फिर से अपनी विजिट है जी गांव कमीनपुरा की, तहसील श्री कर्णपुर और जिला श्री गंगानगर राजस्थान का ये एरिया है जी। और छिंदरपाल और केवल भाई के घर पर आज दोबारा फिर से पहुंची हुई हैं। रूटीन में वीडियोस आप लोग यहां से अपने चैनल पर देखते रहते हो, स्पेशली देसी ब्रीड पर काम करते हैं। और हर बार की तरह आज फिर से जो 9 गाय आप लोग सामने देख रहे हो, सभी की सभी गाय सेल के लिए अवेलेबल भाई सबके पास हैं। आगे की जो डिटेल बातचीत है वो छिंदरपाल जी के साथ करते हैं और आप लोगों के साथ प्रॉपर डिटेल इन सभी गायों की शेयर कर। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल। कैसे हो छिंदरपाल जी? ठीक बढ़िया भाई जी। बढ़िया चाहिए। और काम काज घर परिवार? बस मेहर है जी भगवान की, हमारे पीछे मंदिर है बाबा रामदेव जी का ही, भगवान की कृपा है पूरी तरीके से। चलो बढ़िया बात है जी। तो भाई हर बार की तरह सबसे पहले एक बार प्रॉपर एड्रेस और कांटेक्ट नंबर यहाँ का भाई अपना शेयर कर दीजिए। मेरा नाम छिंदरपाल, गांव कमीनपुरा, जिला श्री गंगानगर और स्टेट राजस्थान है जी। सही है जी। और फ़ोन नंबर जी? 99 287 36 816 जी। सही है जी। तो भाई रूटीन में वीडियोस लाते रहते हैं, है ना जी। चाहे तो केवल जी की बात करें वो वीडियोस में आते रहते हैं, चाहे आप आते रहते हो। कहने का मतलब काम साथ में चलता ही रहता है। चलो बढ़िया बात है जी। दोनों भाइयों को बोलना भी चाहिए वीडियो में, वो भी बढ़िया बात रहती है। कैसे हो केवल जी? सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल। और ठीक ठाक हो जी? बहुत ही बढ़िया जी। चलो बढ़िया बात है जी। तो केवल जी फिर आज वीडियो में बातचीत कौन करने वाला जी? भाई साहब भी करेंगे जी। भाई करेंगे तो फिर माइक इधर ही लगा जी, इन्हीं के साथ बातचीत करूंगा जी। तो छिंदरपाल जी आज टोटल 9 गाय दिखाने वाले हैं, है ना जी। ब्याई हुई कितनी गाय और ब्याने वाली कितनी है? 2 गाय ब्याई हुई है जी, 7 गाय ब्याने वाली है जी। 7 गाय ब्याने वाली, 2 गाय ताजी ब्याई हुई और दोनों के बच्चे बछड़े है जी। दूध कम से कम और ज्यादा से ज्यादा कितना रहने वाला है जी? कम से कम कुलवीर भाई 10 लीटर और ज्यादा से ज्यादा 18 लीटर ही। 10 लीटर से स्टार्टिंग और 18 लीटर तक ज्यादा से ज्यादा जाएगा। हाँ जी। अगर ओवरऑल 9 की 9 गायों में से बात करूं तो सबसे सस्ती गाय आज कितने के दाम वाली है भाई? कुलवीर भाई 16,500 रुपए से स्टार्ट होगी जी। 16,500 रुपए से शुरू हो जाएगा दाम। हाँ जी। और 65,000 तक जाएगा जी। 65,000 65,000 तक जाएगा। सही है जी। और ब्रीड भाई कौन कौन सी मिलेगी? राठी, साहिवाल, थारपारकर, 3 ब्रीडें मिल। हाँ जी 3। सही है जी। बाकी ऑनलाइन और ऑफलाइन के लिए दरवाजे खुले हैं? हाँ जी खुले हैं। सही है जी। हाँ जी। और आज मेरे हिसाब से जैसे आपने दाम बताया 16,500 से शुरुआत, तो एक दिवाली ऑफर मान सकते हैं कि भाई? दिवाली ऑफर की भाई साहब, जैसे दिवाली के दूसरे दिन गोवर्धन पूजा आ रही है। हाँ जी। हम यही चाहते हैं कि हर घर में देसी गौवंश पहुंचे पूजा करने के लिए। बढ़िया बात है। हाँ जी। और दूध भी हो साथ में, पूजा करने के लिए भी गाय भी हो। हाँ ये बात भी आपने बोली, अच्छी बोली है कि ये नहीं कि सिर्फ पूजा ही हो, हाँ जी, आगे दूध भी गाय देगी और साथ में पूजा भी होगी। चलो बढ़िया बात है जी। तो फिर ऐसा करते हैं छिंदरपाल जी, एक एक करके गाय चलाते हैं, साथ में बातचीत करते हैं। ठीक है। हाँ जी दोस्तों, बातचीत काफ़ी होगी जी। पहली गाय से आगे आप लोगों के सामने आ चुकी है। स्वभाव के बारे में बोलने की ज़रूरत ही नहीं दोस्तों, आप लोग सामने देख सकते हो। खुली रुकी हुई गाय और बिल्कुल ताज़ी ब्याई हुई। बच्चा देख लीजिए, ये बच्चा बछड़ा। छिंदरपाल जी डिटेल बताते जाइए, भाई चलाते रहिए थोड़ा थोड़ा। भाई साहब ये देसी है जी। हाँ जी। हाँ जी। और कौन से ब्यात में ब्याई है भाई? दूसरे ब्यात में कल सुबह ब्याई है जी। कल सुबह की ब्याई है और बच्चा पीछे है बछड़ा। हाँ जी। कल सुबह की ब्याई। हाँ जी। स्वभाव तो भाई देख लिया, सब आप देख रहे हैं कितना प्यारा है। हाँ जी। दूध कितना दे देगी? दूध कुलवीर भाई ये देगी 12 लीटर। 12 लीटर दोनों समय। हाँ अभी 4.5 लीटर दोनों टाइम निकाला है, खीस निकाला है जी। अच्छा अभी 8 8.5 लीटर तो अभी खीस है। हाँ जी। हाँ जी। और 12 लीटर दूध आप मानते हो दोनों समय का दे हाँ देगी। जी। क्या दाम कर रहे हो भाई इसका? कुलवीर भाई 31,000 रुपए जी।
31,000 31,000 दोस्तों दाम रखा गया। गाय आप लोगों के सामने, अडर की शेप, आंचलों का साइज, स्वभाव सबसे प्यारा। जो सबसे खास बात है ना जी, वो स्वभाव है जी गाय का। आप लोग सामने देख सकते हो, ताजी ब्याई, बच्चा बछड़ा, 12 लीटर दूध और दाम रखा गया मात्र 31,000। मान सम्मान कुछ ना कुछ हो जाएगा जी? हो जाएगा भाई, रस्से के साथ छूट तो करेंगे। ओके जी, ले आइए भाई, बांध दीजिए। इससे आगे दूसरी गाय ले आइए। इससे आगे दूसरे नंबर पर दोस्तों एक और बहुत प्यारे स्वभाव वाली, अच्छे कदकाठ और भारी भरकम वजन वाली गाय आप लोगों के सामने है जी। स्वभाव इसका भी आप लोग देखकर चेक कीजिए। छिंदर जी क्या डिटेल है भाई? कुलवीर भाई ये दूसरे ब्याह में ब्याएगी। दूसरे ब्यांत में ये अभी ब्याने वाली है। कितना का समय पेंडिंग है भाई? कुलवीर भाई अभी ले जाएगी हफ्ता भर जी। 1 हफ्ता ले जाएगी। केवल जी चला दीजिए थोड़ा थोड़ा जी। 1 हफ्ता पड़ा हुआ दूसरे ब्यांत ब्याने में। भाई पहले ब्यांत में कितना का दूध दिया जी? 16 लीटर दूध दिया ये इसने। पहले बार में 16 है। हाँ जी। इस बार कितना मानते कुलवीर भाई हम 18 ही बोल के देंगे, अगला चाहे 20 निकाल ले सेवा पे। कद काठ है, भारी हाँ, भरकम वजन है वजन गाय भी में। है ना जी। हाँ जी। बाकी अगर ब्रीड की बात करूँ तो थोड़ी क्रॉस ब्रीड में क्रॉस, है ना हाँ जी। क्रॉस ब्रीड तो में। दूध ऐसी गाय बढ़िया दे देती है जिसमें फैट भी होती है और दूध की क्वांटिटी भी बढ़ जाती है। हाँ जी हाँ जी। क्या दाम करे हो भाई? 65,000 रुपये जी। 65,000 दूध। आज वाली गायों में सबसे ज्यादा दूध और सबसे ज्यादा दाम हाँ जी। इसी का ही है ना जी? हाँ जी। ले आइए केवल जी, बांधिए। इससे आगे तीसरी गाय ले आइए। इससे आगे तीसरे नंबर पर दोस्तों एक और ये काफी शानदार प्यारी गाय आप लोगों के सामने है जी। दिखने परखने में काफी खूबसूरत, कद काठ भी काफी अच्छा। बॉडी स्ट्रक्चर की तरफ से बात करूं काफी मजबूत गाय है। क्या डिटेल है छिंदरपाल जी इसकी? ये भी भाई दूसरे ब्याह में है। ये भी दूसरे में। हाँ जी। कब ब्याने वाली है ये भी? ये ब्याने वाली है जी। इसका कितना समय पड़ा भाई? अभी 10 दिन ले जाएगी जी। 10 दिन ले जाएगी दूसरे ब्यांत में। और ये कितने की दूध क्षमता वाली है भाई? कुलवीर भाई ये भी 16 लीटर पहले ब्याह में बताया किसान ने जी। अच्छा जी। अभी 18 हम 18 ही बोलेंगे, अगला चाहे ज्यादा निकाल ले जी। नहीं हाँ, गाय बढ़िया है क्योंकि जैसे पीछे से ऑर्डर दिखता है ना जी, हाँ जी। काफी खुला डुला ऑर्डर बनाने वाली है। हाँ जी हाँ जी। अभी सलवटे बहुत पड़ी हैं जी। देख सही है जी। बाकी गल कंबल की बात करें, जहाँ स्किन की बात करें ना, चमड़ी इसकी काफी पतली है, जो दूध देने वाली गायों की निशानी रहती है। हाँ जी। क्या दाम भाई इसका करे? इसका भी 65,000 रुपये जी। इसका भी 65 है। सही बात है जी। गाय ये भी बहुत अच्छी है, तो दाम भी इसके लिए इतना तो चाहिए ही चाहिए, है ना जी। बाकी जो बात दोस्तों हर वीडियो में बोलता हूँ कि व्यापारी भाई की चीज़ है, इन्होंने मांगना है, आप लोगों ने अपनी समझ के अनुसार लगाना है। सही बात है जी। हाँ जी। ओके जी, ले आइए भाई, बांधिए। इससे आगे ले आइए चौथी गाय। इससे आगे चौथे नंबर पर दोस्तों एक और गाय आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। ब्याने वाली है ये भी। मीडियम हाइट में, दिखने परखने में, शारीरिक बनतर के हिसाब से फिट गाय है जी। एकदम बढ़िया वजन, बढ़िया रंग रूप। छिंदरपाल जी क्या डिटेल है? ये भी भाई दूसरे ब्यांत में है। दूसरे ब्यांत में ये भी है। साहिवाल ब्रीड में है जी। हाँ जी। और ये भी अभी ब्याने वाली है। ब्याने वाली है जी। स्वभाव इसका भी बहुत शानदार है ना जी। और भाई कितना समय पड़ा है जी अभी इसका ब्याने? ये भी 10 दिन ले जाएगी कुलवीर भाई। 10 दिन पड़े हुए हैं ब्याने के लिए। और ब्यांत दूसरा बता रहे? दूसरा ब्यांत है। कितने की दूध क्षमता वाली है? पहले ब्यांत में 13 लीटर दूध दिया इसने। 13 लीटर दूध दिया पहले बार में। हाँ जी। इस बार कितना दे देगी जी? 15 बोलेंगे कुलवीर भाई, 15 देगी। 15 लीटर दोस्तों भाई बता रहे हैं कि इस बार अंदाजा है इस गाय से 15 लीटर दूध देना चाहिए। स्वभाव प्यारा। क्या दाम करे हो भाई इसका? कुलवीर भाई 43,000 रुपये जी। 43,000 43,000 दोस्तों दाम रखा गया जी इसका। मान सम्मान मौके पर हर एक गाय में किया जाएगा। ऑनलाइन ऑफलाइन की सुविधा है। आप लोग जहां से भी खरीदो, हर वीडियो में बोलता हूं कि वहां जाकर खरीदिए, अपनी पूर्ण तौर से तसल्ली करके खरीदिए। काफ़ी गुंजाइश कम हो जाती है गलती की, उसमें हेरा फेरी की गुंजाइश काफ़ी कम हो जाती है, चाहे आप लोग किसी भी जगह से पशु खरीदते हो। ले आइए भाई, बांधिए। इससे आगे पांचवी गाय लेकर आइए जी। इससे आगे पांचवें नंबर पर दोस्तों एक और ये काफ़ी भारी भरकम वजन वाली, ऊंचे कद काठ वाली, बुल जैसी गाय आ चुकी है जी। पहले ब्यांत में ब्याने वाली है अभी। एक बार बॉडी स्ट्रक्चर देखिए आपका, एक बार ना देखकर ऐसा ही लगेगा कि जैसे साहिवाल ब्रीड का कोई बुल होता है। छिंदरपाल जी क्या डिटेल है भाई? कुलवीर भाई ये पहले ब्यांत में आपने बोल दिया। अच्छा, पहले ब्यांत में? पहले ब्यांत में ये पहली बात तो ये देखो, आप इन जानवरों के डॉक्टर रहे हो। सही है जी। आप ब्रीड देखो इसमें कितनी है जी। हाँ जी। कद वजन बहुत शानदार है ना जी। फिट बॉडी की है एकदम। और कितना समय पड़ा है भाई? 1 महीना बाकी है जी। 1 महीना पड़ा हुआ। 8 महीने की गैबिन चेक पास है जी। कम तो नहीं रहेगा जी उससे? नहीं जी नहीं। ओके। और दूध कितना मानते हो भाई? कुलवीर भाई पहली बार में दे देगी ये 14 लीटर जी। 14 लीटर। और दाम क्या कर रहे हो जी? अब का रेट है कुलवीर भाई इसका 46,000 रुपये जी। 46,000। हाँ जी। अगर कोई ब्याने के बाद लेगा
तो इसका रेट अलग होगा जी। सही है जी, वो तो मौके की बात है ना हाँ भाई। जी। 1 महीना पड़ा है जी, 1 महीने का रिस्क भी बहुत होता है। हाँ जी, सांस लेने वाली चीज़ है कोई, उसमें ऐसी बात सही नहीं। है जी। और दाम रखा 46,000, मान सम्मान उसमें से कर दिया हाँ जाएगा। जी। सही है, ले आइए भाई, बांधिए। इससे आगे लेकर आइए अपनी छठी गाय। इससे आगे छठे नंबर पर दोस्तों एक और गाय आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। रंग रूप देख लीजिए, छोटे कद काठ में, बढ़िया दिखने परखने में खूबसूरत गाय है जी। छिंदरपाल जी क्या डिटेल है भाई, चलाते रहिए कुलवीर जी। भाई दूसरे ब्यात में ब्याएगी, राठी ब्रीड की गाय है। दूसरे ब्यांत में अभी ब्याने वाली, और नस्ल आ गई राठी में। राठी में। रंग रूप थोड़ा सा अलग आ गया है ना हाँ जी। जी। और कितना समय पड़ा भाई अभी? कुलवीर भाई इसके 20 दिन ड्यू है जी। 20 दिन पेंडिंग है अभी। हाँ जी, अडर बनाना चालू कर दिया जी, देखो। हाँ जी, आंचलों का साइज वगैरह काफी अच्छा दिखा रही है। हाँ जी। और कितना दूध दे देगी भाई ये कुलवीर भाई पहले ब्यात में से 12 लीटर दिया है जी, इस अब बार? 14 लीटर निकाल देगी जी। 14। क्या दाम रखा भाई इसका? कुलवीर भाई 42,000 रुपये जी। 42,000, 42,000 दोस्तों दाम इसका रखा गया जी। गाय आप लोगों के सामने 14 लीटर दूध भाई बता रहे हैं, और 20 दिन अभी ब्याने में पड़े हैं दूसरे ब्यांत के लिए। रंग रूप आप लोगों के सामने है। फ़ोन नंबर स्क्रीन के ऊपर है जी। जिस भी भाई को कोई भी गाय पसंद आती है, स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पर सेंड कीजिए। गाय की डील आप लोग डन कर सकते हो, चाहे घर बैठे चाहे इधर आकर, वो आप लोगों के ऊपर है। सही। ले आइए भाई, बांधिए। 7वीं गाय इससे आगे लेकर आइए। इससे आगे दोस्तों 7वें नंबर पर एक और ये ताजी ब्याई हुई गाय आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। रंग रूप कद काठ काफ़ी अच्छा है, और रंग रूप काफ़ी प्यारा है। छिंदरपाल जी क्या डिटेल है भाई, बताते थे? कुलवीर भाई तीसरे ब्यात में ब्याई है। तीसरे ब्यांत में। कब की ब्याई है जी? इसको जी 6 दिन हो गए ब्याई को। 6 दिन की ब्याई, बच्चा है इसका बछड़ा। बछड़ा जी। सही है जी। हाँ जी। गाय आती है थार पारकर ब्रीड में है थार जी? पारकर, कुलवीर भाई प्योर नहीं बोलेंगे, वैसे हाँ थार जी। पारकर बोल सकते हैं। ओके जी। और दूध क्षमता कितने की वाली है भाई? कुलवीर भाई 13 लीटर दूध निकाल रहे हैं जी। अच्छा जी। खीस है अभी जी। अच्छा। 13 लीटर। कितने दूध पर जाएगी भाई? 15 लीटर दूध दे देगी। 15 लीटर मानते हो। क्या दाम करे हो जी? 38,000 रुपये जी। 38,000, 38,000 दोस्तों दाम इसका रखा गया जी। ब्याई हुई है, और दूध कितना बताया था भाई निकालने वाला? 13 लीटर। 13 खीस है जी, 13 लीटर। अच्छा, जाएगी 15 पर। 15 पर जी। सही है जी। ले आइए भाई, बांधिए। इससे आगे 8वीं गाय ले आइए। इससे आगे दोस्तों 8वें नंबर पर एक और गाय आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। रंग रूप देख लीजिए, पहले क्वालिटी देख लीजिए, कद काठ देख लीजिए। छिंदरपाल जी क्या डिटेल है भाई, बता? कुलवीर भाई दूसरे ब्यात में ब्याएगी, अभी 7 महीने की प्रेग्नेंट है जी। 7 महीने की गैबिन चेक पास। चेक पास है जी। दूसरे ब्यांत में कितना समय पड़ा जी? 7 महीने की 7 गैबिन महीने है, की 2 महीने पड़े। 2 महीने पड़े जी। और दूध क्षमता भाई? कुलवीर भाई दूसरे ब्यात में दे देगी 13 लीटर। 13 लीटर मानते हो। हाँ जी। कद काठ और शारीरिक बनतर काफी मजबूत है इसकी, है ना हाँ जी? हाँ जी। वजन काफी अच्छा है। हाँ, कुलवीर भाई पीछे से तो भैंस जैसी गाय है, पीठ पुठा देखो। हाँ, पीठ पुठा काफी चढ़ाई है। अगर जान में है तभी थोड़ी चलने फिरने में भी वो मुश्किल करवा रही है ना जी? हाँ जी। और क्या दाम भाई इसका रखा गया जी? कुलवीर भाई 28,000 जी। 28,000, 28,000 दाम रखा गया इसका आज का। हाँ जी। बाकी मौके की बात रहेगी मौके पर। हाँ जी। सही है जी। हाँ जी। 7 महीने की गैबिन चेक पास। पास है। कोई भी भाई खरीदता है तो अपना डॉक्टर साथ में ले आ सकता है, हाँ जी। हाँ जी, चेक करवा के ले जाए। सही बात है जी। बांधिए भाई। इससे आगे अंत में 9वीं गाय ले आई। 9वें नंबर पर दोस्तों अंत में एक और गाय, जहाँ ये बोल दूं कि आज वाले सारे लॉट में जो सबसे सस्ती गाय है जी, वो आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। ब्रीड क्वालिटी, कद काठ देखते जाइए, शारीरिक बनतर काफ़ी अच्छी है, रंग रूप में प्यारी, और स्वभाव भी आप लोगों के सामने है। छिंदरपाल जी क्या डिटेल है भाई इसकी? कुलवीर भाई ये 5 मंथ की प्रेग्नेंट है जी। 5 महीने की ग्याबिन। कौन से ब्यांत के लिए जी? दूसरे ब्यात में जी। दूध दे रही है भाई अभी या नहीं, ये दूध से ड्राई है जी। दूध से ड्राई है। हाँ जी। और कितना का दूध भाई ताजी ने दिया होगा? कुलवीर भाई हम किसान से लेके आए, उसने हमें 10 लीटर बताया था। ये पहले ब्यात में 10 लीटर दूध दिया है इसने। अच्छा जी। दूसरे ब्यात में दूध देगी ये 12 लीटर जी। 5 महीने की ग्याबिन चेक पास। चेक पास। ओके, क्या दाम कर रहे हो भाई? कुलवीर भाई 16,500 रुपये जी। 16,500। हाँ जी। 16,500 दोस्तों दाम रखा गया है। और मान सम्मान कोई मौके पर जी हो जाएगा। कुलवीर भाई जो बछड़ी पालने को शौकीन है नहीं, हाँ जी, वो बछड़ी से अलग से गाय ले लीजिए। सही बात साथ में प्रेग्नेंट है और सही बछड़ी के भाव में गाय दे रहे हैं जी। सही बात है, सही बात है। बाकी दोस्तों गाय आप लोगों के सामने, उसमें कोई दो राय नहीं, जैसी क्वालिटी वैसा दाम भाई के द्वारा रखा गया। 5 महीने की ग्याबिन चेक पास भी है। आगे की डिटेल बातचीत बांधिए भाई छिंदरपाल जी के साथ करते हैं और आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। कुलवीर भाई अगर ऐसी बछड़ी खरीदे ना इसी क्वालिटी की, हाँ जी, तो लोग 25-25, 20-20, 22-22 हज़ार रुपये मांगते हैं जी।
सही है जी। 16,500 में गाय दे रहे हैं, प्रेग्नेंट है वो भी 5 महीने की गाभिन गाय है ना जी, उसमें कोई दो राय नहीं। तो छिंदरपाल जी ये होगी आज वाली गायों की डिटेल। हाँ जी 9 की 9 गाय चलाकर दिखा दी और ब्रीड भी हम लोगों ने लगभग सभी दिखा दी हाँ जी हाँ जी जो आपके एरिया में ज्यादा मिलती हाँ है। जी हाँ जी। ऑनलाइन ऑफलाइन के बारे में क्या विचार है जी फिर? वो देखो जी अगले पे डिपेंड है, ऑफलाइन लेना चाहे वो भी घर पे आए लेके सबसे बढ़िया बात है ये घर पे आके ले तो। सही है जी। हाँ जी गारंटी कहने का मतलब फिर भी अगर कोई ऑनलाइन खरीदता है तो गारंटी वाला काम ही रहेगा। हाँ जी गारंटी वाला जी। जैसे 5-5 7-7 महीने की गाभिन कुछ गाय बताई हैं हाँ जी हाँ जी तो वो उतने समय की निकलेंगी उतने समय के हैं जी ये। और दूध जितना जितना बताया है जी। हाँ जी उतना ही निकलेगा जी। ओके जी। तो अंत में प्रॉपर एड्रेस और फोन नंबर एक बार रिपीट कर दी। कुलवीर भाई एक और बात कहना चाहूंगा, अगर कोई भी भाई 9 की 9 गाय लेता है ना जी, अच्छा जी। ये गाय फ्री में दे देंगे। 8 गाय के पैसा लेंगे और ये गाय उसको फ्री में देंगे जी। ये मान 16,500 वाली। हाँ जी उसका मान सम्मान है ये बस ये। 9 की 9 गाय कहने का मतलब 8 गाय एक साथ खरीदो, हाँ जी 9वीं गाय साथ में फ्री ले जाओ। हाँ जी। सही है जी। अंत में एड्रेस और फोन नंबर। ये मेरा गांव कमीनपुरा, जिला श्री गंगानगर और स्टेट राजस्थान है जी। कुलवीर भाई मैं एक और बात कहना चाहता था हाँ जी हाँ जी छिंदरपाल जी अब बोलिए क्या कहना चाह रहे हैं। कुलवीर भाई हम 3 भाई हैं जैसे। हाँ जी 2 की शादी हुई है, एक की शादी नहीं हुई, छोटा भाई है जी। हाँ जी और हमारे केवल भाई जी के 2 लड़के हैं जी, ओके जी। और मेरे एक गुड़िया और एक लड़का है जी। सही है जी। कुलवीर भाई हम इस डेयरी फार्म का नाम अपनी गुड़िया पे नाम पे रखना चाहते हैं। अच्छा अभी आज डेयरी फार्म का नाम रख दिया गया है। हाँ जी हाँ जी। क्या नाम रखा गया भाई? गुड़िया का नाम है परनीत कौर। अच्छा जी। परनीत डेयरी फार्म के नाम से चल रहा है। परनीत डेयरी फार्म आज से नाम रख दिया गया है हाँ जी। जी। चलो इस वीडियो में मैं मेंशन भी कर दूंगा। ठीक है। सही बात है जी। हाँ जी फोन नंबर बता दीजिए भाई बोल रहे 99 287 36 816 जी। हैं। ओके जी धन्यवाद भाई, बहुत अच्छा लगा बातचीत कर।